डॉल्फिन्स वास्तव में मध्य आबादी के पानी में पाए जाने वाले एकमात्र स्तनपायी हैं। ये बुद्धिमान प्राणी होते हैं जिन्हें अपने साथी को समझ सकते हैं और उससे संवाद कर सकते हैं। डॉल्फिन्स की राजस्थान के अलावा दुनिया के सभी महासागरों में पाए जाते हैं। इनके शारीरिक संरचना और चाल में वे पानी में तेजी से आकर्षित होते हैं। डॉल्फिन्स का आवास के रूप में उन्हें कोरल रीफ, खाड़ियों और खुले समुद्र में मिलता है। ये उच्चतम स्तर पर समझ और बुद्धिमत्ता के साथ जाने जाते हैं।